हेलो फ्रेंड्स, आज बनाते हैं हम मसाला पूड़ी, नमकीन पूड़ी। ये बहुत ही टेस्टी लगती है और हम जब बाहर गाँव प्रवास करते हैं तो ये टिफ़िन में बहुत ही हमें काम आती है। तो आज बनाते हैं ये वाली टेस्टी पूड़ी, जिसके लिए मैंने 1 कप आटा लिया है। उसमें मैंने आधा कप बेसन का आटा डाला है। उसके अंदर मैंने 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, 1 चम्मच धनिया पाउडर डाला है, हल्दी पाउडर डाला है 1 चम्मच, उसी के साथ अजवाइन डाला है क्रश करके, और 1 चम्मच गरम ऑयल डाला है। और इसे अच्छे से गूंद लिया है। आटे को रेस्ट करने मैंने 15 मिनट रख दिया। इसकी छोटी छोटी पूड़ियाँ बेलकर मैंने मीडियम फ्लेम के ऊपर तल ली है। देखिए, इस तरह से बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही टेस्टी हमारी पूड़ियाँ तैयार हो चुकी है। और ये खाने में गजब के टेस्टी लगती है और चाय के साथ तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। मैंने इसे फल्लीदानी की चटनी के साथ रखा है। आज की पूड़ी आपको अच्छी लगी होंगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को।